अब हम क्या करेंगे? हमारी गाड़ी आगे नहीं जा सकती, जबकि हम आर्या के स्पोर्ट्स सेंटर के ठीक सामने है। अब तक तो फाइनल्स शुरू भी हो चुके होंगे। ओह, वो साइकिल्स है। ये रुकी हुई कार से हर हाल में जल्दी पहुंचा देगी। चलो मिनामी। एक मिनट रुको तो। मैं यहाँ। प्लीज सर, मेरी बहन को खेलने दीजिए प्लीज। मैं जानता हूँ मैं जो कर रहा हूँ वो गलत है, लेकिन ये आज खेलना चाहती है, इसलिए मैं इसे यहाँ लाया हूँ। इसने वादा किया है ये इंजरी का ध्यान रखेगी। मैं वादा करता हूँ